हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सैयद मधुरुल्ला हुसैनी, शिफा क्लिनिक, एलबी नगर, वरंगल। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में लंग्स में कफ का जमा होना, सांस की तंगी और सीने में दर्द के लिए एक आजमोदा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं। नुस्खा नोट करें। कलौंजी 3 ग्राम और अंजीर जर्द 2 से 3 अदद, इन दोनों को रात में 1 गिलास पानी में भिगो कर रखें। सुबह उस पानी को जोश दें, यानी गर्म करें। उसके बाद छान कर 5 से 7 दिन तक पीते रहें। इस तरह से लगातार इस्तेमाल करने से आपको लंग्स में कफ का जमा होना, सीने में दर्द होना, सांस की तंगी होना, ये सब शिकायतें दूर हो जाती है। इस दवा को बनाएं, इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। इसी तरीके से अगर आपको हेल्थ टिप्स जानना चाहते हो तो हमारा शिफा क्लिनिक वरंगल यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।